Subscribe now and press the bell icon. हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ट्रीटमेंट के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि 100% काम करेगा। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, जो कांसी का दवाई होता है वो बहुत कड़वा होता है, जिसकी वजह से बच्चे उसे नहीं पीते हैं। तो आज हम आपके लिए एक ऐसी दवाई लेकर आए हैं जो एकदम मीठा है। अच्छा तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, ताकि आपको भी पता चले कि हम इसको कैसे बनाते हैं। तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा तो दोस्तों, थैंक्स फॉर वाचिंग। मैं आपको एक बात बताना भूल गया, इसको रात के वक्त सोने से पहले पीना है ताकि वो अच्छी तरह से काम करे। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।